Welcome to FSA Entertainment, a late night or rather a late evening visit to JD Goat Farm. Saif is driving. Saif, Assalamu alaikum. वालेकुम सलाम भाई। Saif, क्या हुआ अचानक से JD Goat Farm जाना हुआ? What happened? आज तो बैठे थे ऐसे ही और ईद के बाद गए नहीं थे जेडी, तो जाके आते। तो इसीलिए और सडनली साहिल का बोला, साहिल हाउ आर यू? साहिल इज एक्चुअली नॉट कीपिंग वेल। यस फादर। साहिल, हाँ फादर। 3 महीने से आप लोगों ने बकरा जो है वो बोले छोड़ दी है, इसलिए आज जा रहे देखने के लिए तो बकरा। व्हाई डू यू, आई मीन देयर सम पीपल हु कम टू द फार्म एंड दे वेट द गोट, हर हफ्ते कराते हैं वैसे? फादर एक्चुअली बीच में सैफ भी बिजी था, मैं भी थोड़ा बिजी था और फिर तबीयत भी साथ नहीं दे रही थी, तो इसलिए आज टाइम मिला तो लेके चलो चले जाते हैं देखने। ओके, और साथ में एक और है इमरान भाई। अस्सलाम वालेकुम। इमरान भाई फर्स्ट विजिट है तुम्हारी? हाँ, कोई फार्म पे गए नहीं ना इमरान भाई से? नहीं गया हूँ। नहीं, यहाँ पे पहली बार भिवंडी में फर्स्ट है। पहली बार तो क्या वजह है कि आप लोग जाते नहीं हो, बस छोड़ दिया बकरे को? है ना, इमरान भाई देख रहे हैं ना जेडी वाले, फिर क्या टेंशन है। तो यही कॉन्फिडेंस रहता है जेडी पे रखने का। सो जा रहे अभी इमरान भाई, आज संडे है तो जेडी तो खचाखच भरा होता है, यूजुअली अभी तक के लोग निकल लेते हैं, बट इमरान भाई को कॉल करके बोला हूँ कि हम लोग पहुँच रहे 10 बजे तक के। सो इमरान भाई इज़ वेटिंग फॉर अस।